जिदा दिल कर दे भाई सरकार की महफिल हो मेरी जबान हो मोहम्मद दरूद हो बंदा सरकार की बारगाह दूर ते पाक नजराना पेश कर। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह व सल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। एक बारी सना खाना मेरी तरफ दावत एक सरकार दी बारगाह दरूद पाक च पढ़न। सल्लल्लाहु अलैका या رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ہادی بھی مصطفیٰ رہبر بھی مصطفیٰ परेशान नहीं होना मैं आधे घंटे तक आ रहा हूँ। इस तरह आपने बस वो देखो इस तरह बंद नहीं होगा ना पाँच घंटे का टाइम है। मामी हमार मिल कर आता करीम की बारगाह में दरूद पाक का नजराना पेश कीजिए। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैका या कसम रब दी मेरे हुजूर वर्गी किसे नबी दी आल ते जद कोई नहीं ते जड़ा हो मकां तो ला मकां
थे मुजरिम मुजरिम बरी हो दे ओ अदालत मुस्तफा दिए मकां तो ला मकां दी कर जिथे जिबरील बर गे भी सवाली बर के ओ देने जिथे जिबरील बर गे भी सवाली बर कर हकूमत मुस्तफा दिए माशाल्लाह हमारे मुल्तान के मशहूर सनाखान जनाब मोहम्मद सज्जाद नक्शबंदी साहब के छोटे बेटे अजीजम अली रजा सिर्फ दो शेर के लिए सा
ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਰੱਖੇ ਤੇ ਇਹ ਜੇ ਦਿਲ ਬੇਈਮਾਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਜਿਹਦੇ ਅੰਦਰ ਦਾ ਮਨ ਵੀ ਜ਼ਮੀਰ ਵਜੇ ਇਸ ਲੱਕੜੀ ਜਹਾਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਖੜਾ ਦਰਦ ਰਵੇ ਕਰੇ ਚੋਰ ਚੋਰੀ ਇਹ ਜੇ ਨਿਗਰਾਨ ਦਾ ਕੀ ਫਾਇਦਾ ਜਿਹੜੀ ਇਸ਼ਕ ਨਬੀ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੋਲੇ ਉਹ ਬਦਬਖਤ ਜ਼ਬਾਨ ਦਾ ਨਾਰੇ ਤਕਬੀਰ ਨਾਰੇ ਰਿਸਾਲਤ ਨਾਰੇ ਖਿਲਾਫਤ ਖਤੀਬ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ ਅਲਾਮਾ ਅਲ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਫਾਰੂਕ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਈਦੀ ਨਾਜ਼ਮ ਆਲਾ ਜਮਾਤ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪ ਮੁਲਾਹਿਜ਼ਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ ਕਿ ਜਮਾਤ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਸੂਬਾ ਪੰਜਾਬ ਕੇ ਨਾਜ਼ਮ ਆਲਾ ਅਲਾਮਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਫਾਰੂਕ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਸਈਦੀ ਦਾਮਤ ਬਰਕਾਤੁਹ ਮੌਲਾਨੀਆ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਸਟੇਜ ਪਰ ਜਮਾਤ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਨਤ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਸੁਪਰੀਮ ਕੌਂਸਲ ਕੇ ਮੈਂਬਰ ਮੇਰੇ ਬਿਰਾਦਰ ਤਰੀਕਤ ਜਨਾਬੇ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਵਸੀਮ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਐਡਵੋਕੇਟ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਉਨਕੇ ਬਿਰਾਦਰ ਅਸਗਰ ਜਨਾਬੇ ਫਹੀਮ ਮੁਮਤਾਜ਼ ਐਡਵੋਕੇਟ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਮੈਂ ਇਨ ਸਭ ਕੋ ਦਿਲ ਕੇ ਤਾ ਗਹਿਰਾਈਓ ਸੇ ਖੁਸ਼ ਆਮਦੀਦ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਖਾਨਦਾਨ ਕੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮੁਹਤਰਮ ਉਲ ਮਕਾਮ ਜਨਾਬੇ ਅਲਹਾਜ ਮੁਹੰਮਦ ਹਾਸ਼ਿਮ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਔਰ ਮੁਹਤਰਮ ਜਨਾਬੇ ਬਿਰਾਦਰਮ ਸਿਫਤੈਨ ਅਹਿਮਦ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਹਮਾਰੇ ਬਸਤੀ ਸਾਲੇ ਮਹੇ ਨਵਾਪੁਰ ਸੇ ਮੇਰੇ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਮੁਹਤਰਮ ਜਨਾਬੇ ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਮਹੇ ਸਾਹਿਬ ਮੁਹਤਰਮ ਮਲਿਕ ਮੁਹੰਮਦ ਇਸ਼ਾਕ ਮਹੇ ਸਾਹਿਬ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ ਮੈਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਸਟੇਜ ਪੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ حضرت محترم میں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت کے لیے ہمارے ملتان کے ابناء عظیم میرے بھائی محترم جناب حاجی حمید نواز عاصم احمد نواز عاصمی اور حاجی غلام شبیر صاحب قادری تشریف لاتے ہیں بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ عقیدت و محبت پیش کرتے ہیں ان کے ساتھ ہمارا ایک بہت دیرینہ تعلق ان کے والد گرامی میرے والد گرامی علامہ الحاج مولانا فیض رسول نظامی رحمۃ اللہ علیہ کے ساتھ جنہوں نے اپنا وقت گزارا اور ان کی محبتیں اور الحمدللہ وہی پیار وہی عقیدت اور محبت ان کے صاحبزادگان بھی آج اسی خانوادے کے ساتھ اسی محبت کے ساتھ تشریف لائے میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں جناب ابناء عظیم ماشاءاللہ حضرت وقار وقت نہایت مختصر ہے علماء کرام حضرات وغیرہ نعت خوان حضرات تشریف فرمائیں تو صرف تین اشعار صاحبزادگان کی طرف سے حکم ہے کہ حضرت علامہ صاحب سید احمد فاروق صاحب جو کلام محبت کے ساتھ سماعت کیا کرتے تھے حضرت بیدام واسی رحمۃ اللہ علیہ کا صرف اسی کلام کے تین اشعار حصول برکت کے لیے باواز بلند درود پاک پڑھ لیں گے گلستان مانی کا تیرا نا ہے محمد کا گلستان مانی کا تیرا نا ہے محمد کا گلستان مانی کا تیرا نا ہے محمد کا حقیقی اس نے قرآن ਨੇ ਗੁਰਨਾ ਰੂਏ
हजरात मिलकर नारे लगाएं, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, नारे तकबीर। हाथों को बुलंद करके नारे का जवाब दीजिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। हजरात आप देख रहे हैं कि जानशीन इमाम अहले सुन्नत मदर खजाजी जमा हजरत अल्लामा प्रोफेसर सैयद मदरसे शाह साहब काज़मी अमीर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह तशरीफ लाए। आप तमाम हजरात ज़ियारत भी फरमाएं और तमाम हजरात अब अदब एहतराम के साथ तशरीफ रखें, मिलकर नारा लगा दें, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, नारे गौसिया, तशरीफ मिलादुन नबी और उलमाए अहले सुन्नत मज़हरे ग़ज़ाली ज़मां। तमाम हजरात बाबा बुलंद दरूद पाक। तो हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद फारूक खान सैदी साहब ने और हजरत अल्लामा कारी रसूल सैदी साहब ने हुक्म किया कि सिर्फ एक अशआर एक शेर हुजूर ग़ज़ाली ज़मां राज़िए तौरा इमाम अहले सुन्नत हजरत अल्लामा सैयद अहमद सैयद शाह साहब काज़मी रहमतुल्लाह अलैह के लिखे हुए कलाम के पेश खिदमत है बाबा से बुलंद दरूद पाक। माशाल्लाह आप मुलाहजा फरमा रहे हैं स्टेज पर जानशीन इमाम अहले सुन्नत मज़हरे ग़ज़ाली ज़मां मेरे मुरब्बी मोहसिन मोहतरम जनाब जानशीन इमाम अहले सुन्नत मज़हरे ग़ज़ाली ज़मां
हजरत अल्लामा साहबजादा सैयद मजहर सईद शाह साहब काजमी दामत बरकातुहु अलिया मरकजी अमीर जमात अहले सुन्नत पाकिस्तान, आपने कमाल शफकत फरमाई, मोहब्बत फरमाई, अलालत के बायस आपने मोहब्बत का इजहार किया और बिरादरी अकबर अल्लामा साहबजादा सईद अहमद फारूकी साहब के साथ जो इनकी मोहब्बत और प्यार था, आपने फरमाया कि मैं इंशाअल्लाह हाजिरी जरूर दूंगा और आपने हस्बे वादा तशरीफ लाकर हमारे मान को बढ़ाया, साहबजादगान को हौसला की हौसला अफजाई हुई, तो मैं आपका तहदिल से मशकूर हूँ। आप तशरीफ लाए, आप तमाम हजरात मिलकर दुआ करें हजरत की सेहत के लिए, अल्लाह ताला आपको सेहत कामला अता फरमाए, उम्र खिजरी अता फरमाए और हजरत का फैज कयामत तक किसी तरह जारी और सारी फरमाए। तो हजरत मोहतरम हजरत वाला ने ईदगाह शरीफ तशरीफ ले जाना है, वहाँ नमाज जुमा की इमामत और खिताबत के हवाले से और वहाँ की मसरूफियात के हवाले से आपने कमाल शफकत फरमाई, तो मैं आपकी खिदमत में मुद्दमाना गुजारिश करूँगा कि अपने दुआया जुमलों से हम सब के दिलों को मुनव्वर फरमाएं। हजरत जानशीन इमाम अहले सुन्नत मदर गजाली जमान हजरत अल्लामा साहबजादा सैयद हम मदर सैयद शाह साहब काजमी दामत बरकातुहु अलिया माशाअल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, मुफक्किर इस्लाम जिगर गोशा गजाली जमान हजरत अल्लामा साहबजादा सैयद हामिद सैयद शाह साहब काजमी आप भी तशरीफ लाए। कायदे मिल्लत इस्लामिया का खड़े होकर इस्तकबाल कीजिए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी, खतीबे मिल्लत मुफक्किर इस्लाम हजरत अल्लामा साहबजादा सैयद हामिद सईद शाह साहब काजमी, आज नारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद, आज नारे खत्मे नबूवत जिंदाबाद, तशरीफ रखे थे बदरा तशरीफ रखे नहमदुहु व नसल्लि अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा वद्दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिही वकफ़ा बिल्लाहि शहीदा। صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واجب الإسلام علماء الكرام معزز حاضرين پیارے دوستو بھائیو हम इस वक्त मुल्तान शहर की एक नहायत हर्दुलअज़ीज़ नहायत हर्दुलअज़ीज़ शख्सियत और इस्लाम के बड़े खादिम दीन के खादिम और ख़तीब अहले सुन्नत मौलाना साहबजादा सईद अहमद फारूक साहब की सालाना फातिहा में हाजिर हैं। मेरे दोस्तों वो अजीब शख्स था, मैं तो तकरीबन 30 साल से मेरा उनका ताल्लुक था और मैंने उनके अंदर इनकसार आयजी जो देखी
हमारे घराने के हवाले से मैं उसे बयान नहीं कर सकता। वो खतीब थे लेकिन आज से 30 साल पहले उनका अंदाज कुछ और था, और फिर जैसे जैसे वक्त गुजरता गया उनकी खिताबत में निखार पैदा हो गया, और फिर वो अपनी ज़िंदगी के आखिरी लम्हात के अंदर वो खिताबत के फ़न में मेरे दोस्त वो दर्जे कमाल को पहुंच चुके थे, और वो लोगों की नब्ज़ को देखकर खिताब करते थे। क्या बात थी उनकी, उनके जाने से जो खला पैदा हुआ वो अब तक पुर नहीं हुआ, पुर हो नहीं सकता। उनके साहबजादगान के लिए मैं दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला इनको सलामत रखे। मोइनुद्दीन साहब बड़े साहबजादे उनके, अल्हम्दुलिल्लाह ये हजरात जो हैं ये मोइनुद्दीन साहब ने मस्जिद की इमामत खिताबत संभाली हुई है, यानी जुमे की नमाज भी पढ़ाते हैं। और साहबजादा फैजुल हसन साहब, साहबजादा फैजुल हसन जो हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह वो अपने वालिद की जानशीनी कर रहे हैं और खिताबत में, मैंने अभी इनके खिताब सुना नहीं लेकिन मुझे जो दोस्तों ने बताया है वो ये बताया कि माशाल्लाह ये अपने वालिद के नक्शे कदम पर हैं। अल्लाह का अल्लाह करे ज़ोर बयां और ज़्यादा। और ये हज़रत सईद अहमद फारूकी साहब का ही गुलशन शादार आबाद रखे, और इन बच्चों के ज़रिए उनके साहबजादों के ज़रिए उनका नाम मजीद रोशन फरमाए, और उनकी ये दोनों बरदर अकबर अपने हज़रत साहबजाद मुफ्ती खुर्शीद अहमद फारूकी साहब, खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब, और मौलाना साहबजादा मोती रसूल सईदी साहब, इन दोनों ने वफात के बाद अपने भाई के साथ जो मामला किया है मैं तहे दिल से इनका मशहूर हूँ। इन्होंने वाकई वफा की है अपने भाई के और अपने भतीजों के साथ, अल्लाह ताला इनको इस अजर अता फरमाए और इनकी इज्जत व अज़मत को दोबारा फरमाए। मैं फ़कत दुआ करता हूँ, और फिर बरदर साहबजाद हामिद सिद्दीकी, इन्होंने भी ईदगाह जाना है, मैंने भी जाना है, और मैंने अभी घर जाके वजू तादा करना है, मुझे कुछ आवारे ऐसे हैं कि बड़ी देर लग जाती है। तो मैं दुआ करता हूँ अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना मोहम्मद वाला सय्यिदिना मौलाना मोहम्मद बारिक फी रही। अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन नार। दुआ फरमाया अल्लाह ताला हज़रत अल्लामा ख़तीब अहले सुन्नत मौलाना साहबजादा सईद अहमद फारूकी के दर्जात बुलंद फरमाए, अल्लाह ताला उन्हें नामाए जन्नत पे हाजिर फरमाए और महल करामत पर फाइज फरमाए, और उनके इन दोनों भाइयों को बिलखसूस साहबजादा अल्लामा मुफ्ती खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब और हजरत अल्लामा साहबजादा मुतीउर रसूल सईदी साहब, अल्लाह ताला इनको शादराबाद रखे और अल्लाह ताला इनकी इज्जत और अज़मत को दोबारा फरमाए। अल्लाह ताला चारों साहबजादे मौलाना सईद अहमद फारूकी के चारों साहबजादों को अल्लाह ताला सलामत रखे, और इन दोनों को खासतौर पर मोइनुद्दीन साहब को और फैजुल हसन को अपनी हिंदुमान रखे और इज्जत और अज़मत को दोबारा फरमाए, और जो भी इनके मुस्तकबिल के नेक इरादे ने पाए तकमील तक है, और फन खिताबत में अल्लाह ताला फैजुल हसन को अपने बाप का सही जानशीन बनाए, सही जानशीन बनाए, और अल्लाह ताला इन्हें दुश्मनों के शर से महफूज रखे, हासिदों के शर से महफूज रखे, नजर बस से महफूज रखे। ये मस्जिद जो है ये मौलाना सईद अहमद फारूकी ने बड़ी खिदमत अंजाम दी अपने वालिद की वफात के बाद, सुभान अल्लाह, इस मस्जिद की रौनक को दोबारा किया है, दोबारा किया है। अल्लाह ताला फैजुल हसन को भी ये तौफीक अता फरमाए, और अल्लाह ताला इंशाल्लाह ये सिलसिला इसी तरह जारी रहेगा और बरकतें हासिल होती रहेंगी, और फारूकी साहब का नाम जिंदा व ताबिंदा रहेगा। अल्लाह ताला सबको अपनी हिदुमान रखे, इज्जत अज़मत के साथ कायम दायम रखे। ए रब्बे करीम मुसियाकार जलील हकीर की दुआओं को महज अपने फजल करम से शरफ़ कबूलियत अता फरमा। आमीन आमीन आमीन। वसल्लल्लाहु तआला अला खैरिल खल्क़ीन व रशी सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन व आलिही व सहाबी अजमईन।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت مکرم دراصل جمعہ کا دن ہے اور یہاں پر جتنے دوست تشریف فرما ہیں وہ سب یقیناً اجلت میں ہیں تو ایسے میں میرا خیال ہے کہ آئندہ ہے آپ کو ذرا یہ احتیاط رکھنی چاہیے جمعہ کے دن اگر آپ یہ رکھیں گے تو بہت مشکل ہوگی بہرحال جہاں تک مولانا سید احمد فاروقی صاحب کا تعلق ہے ان کے بارے میں بھائیوں قبلہ نے جو کچھ جذبات کا اظہار فرمایا وہ ہم سب کی ترجمانی ہے اور وہ میرے ساتھ ان کا ویسے بھی یہ تعلق تھا زمانہ طالب علمی میں جب بی اے کا امتحان دینا تھا تو تیاری کے مرحلے میں ہم اکٹھے ہوتے تھے اور الحمدللہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں سرخرو فرمایا پھر اس کے بعد وہ تو اپنے والد گرامی علیہ رحمہ کے نقش قدم پر چلتے ہوئے انہوں نے میدان خطابت میں جو جوہر دکھائے الحمدللہ وہ تمام بھائی اسی اپنے والد کے حسن تربیت کے عکاس ہیں اللہ تعالیٰ ان کے ذریعے ان کے خاندان کو مزید عزت و وجاہت عطا فرمائے اور ان کے درجات بلند فرمائے اتنے مختصر وقت میں سوائے دعا کے اور سچی بات یہ ہے کہ جو دنیا سے رخصت ہوتے ہیں ان کو دعاؤں کے سوا اور کچھ درکار بھی نہیں ہوتا ان کی آپ تعریف کے یہاں پہ پل باندھتے رہیے ان کو کیا فرق پڑتا ہے فرق پڑتا ہے تو یہاں دنیا میں رہنے والوں کو پڑتا ہے البتہ ان کے بچوں کو ان کے بھائیوں کو ضرور فرق پڑے گا کہ وہ ایک ایسے شخص کے بھائی ہیں ایک ایسے شخص کے بیٹے ہیں جن کو دنیا اس طرح خراج تحسین پیش کر رہی ہے یقیناً یہ ان کے لیے لائق تحسین بھی ہے اور قابل تعریف بھی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کرم سے اپنے فضل سے اس خاندان کو عزت و وجاہت کے ساتھ باقی رکھے اور دین کی خدمت کے لیے اور مسلک کی ترویج و اشاعت کے لیے مزید ہمت و قوت بھی عطا فرمائے مہلت بھی عطا فرمائے سید فاروقی کا اس طرح اس عمر میں چلا جانا یقیناً بہت بڑا صدمہ جب ابھی تو گویا یوں کہ تقریر میں اور تدبیر میں نکھار ہو رہا ہوتا ہے اب ایسے میں وہ دنیا سے پردہ کر گئے تو چلیے ان کے نقوش قدم کو اپناتے ہوئے ان کی اولاد انشاءاللہ العزیز ان محرومیوں کا ازالہ کر سکے گی جو ان کے اس طرح دنیا سے رخصت ہونے کے باعث سامنے آئے ہوں گے رب کائنات اپنے کرم سے ان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کی نشانیوں کو اپنے کرم سے عزت و وقار کے ساتھ قائم اور سلامت رکھے اور ان بھائیوں کو ان کی سرپرستی جیسے بھائی عبد اللہ فرما رہے تھے انہوں نے پہلے بھی بہت سرپرستی کی مزید سرپرستی کی ہمت اور مہلت عطا فرمائے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین مفکر اسلام حضرت علامہ صاحبزادہ سید حامد سید شاہ صاحب کاظمی دامت برکاتہم العالیہ اور جانشین امام اہل سنت مظہر غزالی زمان حضرت علامہ صاحبزادہ سید مظہر سید شاہ صاحب کاظمی دامت برکاتہم العالیہ ماشاءاللہ آستانہ عالیہ کونترلہ شریف سے سجادہ نشین پیر طریقت رہبر شریعت جناب علامہ صاحبزادہ پیر فیضان مقبول صاحب اپنے مریدین کے ساتھ برادر اکبر علامہ صاحبزادہ سید احمد فاروقی صاحب کے ختم شریف میں نہایت تسب و احتشام کے ساتھ تشریف لا رہے ہیں آپ حضرات بھی سب اللہ کا ذکر کیجیے اللہ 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 آپ سب رات تشریف رکھیں
کہ پیر طریقت رہبر شریعت حضرت علامہ صاحبزادہ محمد فیضان مقبول صاحب نقشبندی مجددی دامت برکاتہم العالیہ زیب سجادہ آستانہ علیہ کوندریلا شریف جہلم سے آپ تشریف لائے، میں آپ کو دل کی تا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں، اور اسٹیج پر جماعت اہل سنت صوبہ پنجاب کے ناظم اعلیٰ ہمارے مربی و محسن محترم جناب علامہ الحافظ محمد فاروق خان صاحب سعیدی دامت برکاتہم العالیہ، اور ہمارے نہایت ہی محترم جناب الحاج شیخ محمد فاروق صاحب، اور جناب ملک محمد رفیق بھٹا صاحب، محمد اجمل باجوہ صاحب، اور ملک محمد رفیق نواز بھٹا صاحب، حاجی محمد عثمان بھٹا صاحب، جناب شیخ محمد سعید صاحب، ملک محمد فخر عباس کمبو صاحب، اور لیاس، اور میرے بھائی محترم جناب شیخ محمد علی صاحب، اور محترم جناب محمد رحمان صاحب، عزیزہ محمد فرقان مغل، اور دیگر علماء کرام شناخوان مصطفیٰ، اور ہمارے استاد مکرم علامہ بشیر احمد نوری صاحب تشریف فرما ہے۔ تو حضرات محترم، میں بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں ہدیہ نعت کے لیے ملتمس ہوں، جناب محمد شہباز قمر شہباز سکندر صاحب تشریف لاتے ہیں اور اپنی حاضری کی سعادت حاصل کرتے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ شوکت حسین سعیدی صاحب جو ایک منقبت علی کے رائے برادر اکبر کے حوالے سے، انشاءاللہ وہ اپنی حاضری پیش کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام والسلام علیکم یا نبی اللہ وعلی آلک و صحابک یا نور اللہ، حاضر محفل کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محبت کے ساتھ تمام احباب اکٹھے ہوئے سید فاروق صاحب کی برسی کے موقع پر، اللہ کریم ان کے درجات کو بلند فرمائے، ان کی مغفرت فرمائے۔ محبت کے ساتھ میں نے ایک ہی کلام پڑھنا ہے نواز بلند سرکار کی بارگاہ میں، دو دن بعد پڑھیے، صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ، بلند آواز سے پڑھیے، صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علی یا حبیب اللہ۔ خدا نے کلمے میں وسلم علی کیا حبیب اللہ۔ میرے دل چاہ رہے کہ اسٹیج پر سارے نمکرام بیٹھے ہیں،
इनकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए कलामे आला हजरत पेश करूँ। हम सब की जान, हमारे मसलक की पहचान, हमारी सब की जान सैयद आला हजरत इमाम अहमद रज़ा खान, उन्हीं के लिखा हुआ कलाम के चंद अशआर पेश करूँगा। चाहता हूँ कि जो अब आप अभी तक नहीं बोले वो अब जरूर बोले। आइए मिलके। चमक तुझसे बातें हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे बातें हैं पाने वाले, चमक तुझसे बातें हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब पाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले, मेरा हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद बाबर नक्शबंदी साहब, अगला मिसरा बहुत बड़ा है, मेरे इमाम ने कैफ़ों को लिखा है पर ये हमारा अकीदा भी है। मैं चाहता हूँ कि सारे बाब इस शेर को पढ़े, कोई जबान खामोश न रहे।
न पढ़ूं तो मुझे चैन ना आए। समाज की फरमाते हैं, मैं चाहता हूं कि सारे बाबे के मतलब हाथों को झंडे बना के ये लाइन पढ़े, रवे बात पढ़िए, सल्लल्लाहु अलैहि रसूल अल्लाह सल्लम अलैहि या एक अशाश हुक्म हुआ कलाम का फरमा कीजिएगा। हाँ मलज पाना दिलड़ लगिया कह दीजिए सुभान अल्लाह, मलज पाला लड़ लगिया मेरे तो गम परे रह दे, मलज पाला दे लड़ लगिया, मलज पाला दे लड़ लगिया मेरे तो गम परे रह दे, मलज पाला दे लड़ लगिया मेरे तो गम परे जिसका दिल खुश हो रहा है बुलंदाबाद से कह दे सुभान अल्लाह, जौक के साथ बुलंदाबाद से कह दीजिए सुभान अल्लाह। बिरादरी अकबर अल्लामा साहबजादा सईद अहमद फारूकी साहब का सालाना खत्म शरीफ का ये प्रोग्राम है, तो वो क्या कहेंगे कि आप इतने खामोश होकर बैठेंगे सुभान अल्लाह, भूल गए जरा बुलंदाबाद से कह दीजिए सुभान अल्लाह। तो हजरत मोहतरम में मनकबत के लिए मुल्तमिस हूँ जनाब शौकत सईदी साहब तशरीफ लाए, मनकबत के लिए जनाब शौकत सईदी साहब। जन्नती
हजरा मुहतरम अल्लामा इब्न अल्लामा खतीब इब्न खतीब हजरत अल्लामा मौलाना सैयद अहमद फारूकी रहमतुल्लाह अलैह के साथ बहुत वक्त गुजारा और ये उन्हीं की तरबियत है कि जो आज स्टेज पे सरकार के नाते पढ़ रहा हूँ। जिस तरह आप मोहब्बत करते हैं उसी मोहब्बत का इजहार अशार में किया है। ज़ौक़ और मोहब्बत के साथ सुनिए दुरूद पाक पढ़ें तमाम। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम दे छोड़ कर
कोई जुबान खामोश ना रहे, बड़ी ईमानदारी से पढ़ी अस्सलातो वस्सलामु अलैका या सैयदी या रसूल अल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या हबीब अल्लाह। जितना मजमा है इतनी आवाज़ नहीं है। जिस बंदे के कलेजे में ईमान है और उसके मुंह में ज़ुबान है, उसे ऊंची आवाज़ से पढ़ना चाहिए अस्सलातो वस्सलामु अलैका या काई दिल गुर्रिल मुहज्जरीन वाला मुकद्दस जो खतीब पाकिस्तान वाइज़ शीरी अलहम और हर दिल अजीज शख्सियत हज़रत अल्लामा मौलाना सईद अहमद फरूकी साहब रहमतुल्लाह अलैह, उनके सालाना ख़त्म की तकरीब है। मैंने थोड़ी सी जसारत इसलिए कर ली है, असल में मैंने ये प्रोग्राम नेट पे देखा था इसका इश्तिहार, तो चूँकि आज मैंने जुमा छोड़ा था शुजाबाद के लिए, तो मैंने कहा मैं चलते चलते हाजिरी ज़रूर दे जाऊँगा। तो ये मेरे यहाँ अजीज पढ़ रहे थे ना कि रहेगा यूँ ही उनका चर्चा रहेगा, जो गूंगा है अब में वो चुप रहे, जिसके कानों ने सुना है और उसके मुँह में ज़ुबान है और ज़ुबान भी उसके उसकी हजूर के लिए, उसे बोलना चाहिए ज़रा आगे। पढ़ रहे थे ना रहेगा यूं ही उनका चर्चा रहेगा, ये जरा पकड़ेगा तो तवज्जो कीजिएगा, हुजूर तो हुजूर है
जिसने हजूर से वफा की है सुबह क़यामत तक उसी का भी चर्चा रहेगा। आप रूए जमीन के किसी कोने में चले जाएं, आप जब अजान में सुनेंगे ना अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, जब अजान में सुनेंगे ना अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, आप अंगूठे चूम कर आंखों से लगाएंगे तो देखने वाला आपसे ये नहीं कहेगा अंता कादरी, देखने वाला ये नहीं कहेगा अंता नक्शबंदी, देखने वाला ये नहीं कहेगा अंता चिश्ती, देखने वाला ये नहीं कहेगा अंता सोरहट्टी, देखने वाला यही सवाल करेगा अंता बरेलवी, मतलब क्या है किसने हुजूर से वफा की है। हुजूर तो हुजूर है, अहमद रजा का चर्चा क़यामत की सुबह तक रहेगा, सुल्तान बाहू का चर्चा क़यामत की सुबह तक रहेगा, सैयद काज़मी का चर्चा क़यामत की सुबह तक रहेगा, अरे फैद रसूल का चर्चा क़यामत की सुबह तक रहेगा। और जिस जगह पर हम हाजिर हैं, जिसकी आवाज यहाँ गूंजती थी, जिनकी आवाज यहाँ गूंजती थी, कुरान पढ़ा जाता था, जिंदगी हदीस पढ़ते गुजर गई, और हम सबसे ज्यादा जो उन्हें जानते हैं ना वो हजरत किबला अलामा फरूख खान सईदी साहब है। मैं तो इन्हें वजू करा के खतीब बनाऊं, सुभान अल्लाह ऊंचा करना पर्चा हो जाना तो, मैं इनकी जूतियां उठाकर खतीब बनाऊं इनकी, और हजरत से तो मेरा मोहब्बत का ताल्लुक था। बस ऐसे दो मिनट में मैंने बात समेट देनी है, ये ज्यादा बेहतर जानते हैं, लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ, हमने देखा कुछ खतीब वो होते हैं जिन्हें रेडी वाला सुनता है, कुछ खतीब वो होते हैं जिन्हें हर रेडी पर उसकी कैसेट लगी होती है। आज भी मैं सुबह सुबह जब अपनी ड्यूटी पे निकलता हूँ तो रास्ते में मैं एक छल्ली वाले को देखता हूँ, रोजाना एक ही मौलवी की वो कैसेट लगा रहता है। कुछ मौलवी वो होते हैं जिन्हें सिर्फ ड्राइवर सुनते हैं, आप वैगन में बैठोगे तो ड्राइवर की उसकी वैगन में कैसेट लगी होगी। कुछ वो होते हैं जिन्हें ट्रैक्टर वाला सुनता है, कुछ वो होते हैं जिन्हें ट्रक वाला सुनता है, लेकिन जिसकी याद में हम बैठे हैं, मैंने उस खतीब को जब देखा मैंने कहा वाह मौला, तूने सईद अहमद फरूकी को सुनने वाले भी वो दिए जो तहज्जुद में आंसू बहाने वाले थे, जो तहज्जुद में थे। ये आपके मुल्तान को एजाज हासिल है, अलामा फरूख खान सईदी साहब हो, अलामा सईद अहमद फरूकी साहब, ये वो हस्तियां थी जिन्हें हर आस्थाने पर दावत देकर बुलाया जाता था, ये वो थे कि जी अलामा अब्दुल वहीद रब्बानी, ये वो लोग थे जिन्हें जो सुलहा जिन्हें सुना करते थे, ये महबूब सुलहा थे। मुझे अच्छी तरह याद है वादी अजीज के जब साहबजादे हजरत साहबजादा जुबैर अहमद नक्शबंदी दुनिया से पर्दा कर गए तो उनके खत्म की तकरीब थी, हजरत जा रहे थे, चांद से गुजरते हुए मुझे फोन किया किधर है, मैंने कहा कारू कहते हैं मसरूफिया था, मैंने कहा नहीं भी तो फारे, उन्होंने कहा चले, मैंने हजरत की खबर का सुना, मेरा भी एक ताल्लुक था, जब मुझे उनकी वफात की तरह मिली मैं साथ चला वादी अजीज पहुंच गया, हजारों का इज्तमा था, हजरत किबला महबूब इलाही साहब ने पहले तो मुझे देखा, फिर काजिया कोई तो उन्होंने कहा पहले आप बयान करें, फिर हजरत का मरकजी बयान था, बयान के बाद निकल चले और गाड़ी में बैठ कर चले, तो मैंने उन्हें कहा कि आखिर मुल्तान से आए हो, कोई पीर साहब से मिल ही लेना था, तो मुझे मुस्कुरा कर कहने लगे इनसे हमारा लेन देन चलता ही रहता है। मतलब क्या था, मोहब्बत वाले थे, जिससे मोहब्बत की तो फिर सईद अहमद फरूकी ने वफा की, आखिर नस्बत किनके साथ थी, उस बादशाह के साथ नस्बत थी जिसका नाम सैयद चंदन शाह है, आपको तो नहीं पता आलमहार शरीफ के ताजदार से नस्बत थी, उस सैयद के साथ नस्बत थी जिसका नाम चंदन शाह, जिसका नाम सैयद मोहम्मद अमीन शाह, उस बादशाह के साथ नस्बत थी कि जिनके गले में चूड़ा शरीफ की गुलामी के पट्टे डले हुए, उस बादशाह के साथ नस्बत थी, निगाहों का मरकज थे। एक जुमला आखिर मैं कहना चाहता हूँ, मैं उनकी जिंदगी में एक मरतबा यहाँ हाजिर हुआ था 13 रबीउल अव्वल के जुम्मा पर, बाद में फिर उनसे मुलाकात हुई तो आखिरी उम्र जो थी ना उनकी, कुछ बातें ऐसी होती हैं जो राज होती हैं, ये जिंदगी में जाहिर मुंह पर नहीं की जाती, आखिरी जो वक्त था ना उनकी रूह जो थी वो तरीकत की तरफ मायल हो गई, उनकी जो तवज्जो थी ना वो ये इस तरफ चली गई थी बुजुर्गों और सालेहीन की तरफ, मुझे कहने लगे कि मैं तंग आ गया हूँ,
ये इन सिलसिलों से मैं चाहता हूँ कि कोई मुसल्ला संभाल ले, कोई अल्लाह से अपनी लाइन लगा ले। तो मुझे कहने लगे कोई मेरी रहनुमाई करें, तो मैंने उन्हें अर्ज की सबसे पहले तो पगड़ी बांधना शुरू कर दो। फिर आपको पता है कि वो जुम्मे के मौके पर दस्तार बांधा करते थे और जुब्बा पहना करते थे। फिर मैंने उन्हें कहा महाना महफिल जिक्र शुरू कर दो, इसलिए कि जब लोग तुम्हारे दरवाजे पर आकर रब को याद करेंगे ना, वो तो अल्लाह को याद करेंगे मगर तुम्हारा चर्चा अरशों पर शुरू हो जाएगा। और लोगों को खाना खिलाया करें, जब लोग तुम्हारे दस्तरखान से खाना खाकर निकलेंगे तो तुम्हारे लिए हाथ उठाया करेंगे। ये आखिरी जो उनकी जिंदगी थी ना, वो सूफिया की तरफ मायल हो गई थी। आखिर जिंदगी जो गुजरी थी किसी की तो निगाह पड़ी गई होगी ना। आखिर इतने सारे लोगों नेकों से, आप देखे ना कितने नेक लोग बैठे हैं, तो क्या कहा था बाबा फरीद ने, उठ फरीदा सुते आते उठ के यार मना, और मता कोई बख्शिया मिल जावे थे तू भी बख्शिया जा। माशाल्लाह वही बज़्म है वही बज़्म है वही धूम है वही आशिकों का हुजूम है। ऐ कमी तो बस मेरे वीर की जो तहे मजार चला गया है। हज़रत मोहतरम ये रूह परवर मंजर जो बिरादर अकबर अल्लामा साहबजादा सैयद अहमद फारूकी रहमतुल्लाह अलैह जिन्होंने अपनी सारी जिंदगी मोहब्बत मुस्तफ़ा का पैगाम देते हुए गुजारी, और वालिदे गिरामी रहमतुल्लाह अलैह के बाद शाही जामा मस्जिद तोतनवाली से सुबहानअल्लाह की सदाएं बुलंद होती थी, और सुबहानअल्लाह कहने वालों को यूं महसूस होता था कि हम सिर्फ जिंदा बैठने वाले नबी का जिक्र नहीं कर रहे बल्कि इर्द गिर्द जितना भी कब्रिस्तान है सारे के सारे नबी का जिक्र कर रहे हैं। खिताब के लिए मुल्तमिस हूँ जमात अहले सुन्नत सुबह पंजाब के नाज़िम आला, आज जिन्होंने अपनी मोहब्बतों का और वफाओं का इजहार किया, अपने दो जुमात के खुतबात को छोड़ा और बिरादरे अकबर अल्लामा साहबजादा सैयद अहमद फारूकी साहब के सालाना ख़त्म में आप उनके साहबजादगान की दावत पर और मेरी गुजारिश पर आप तशरीफ़ लाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सेहत कामला और शिफाया दिलाता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह व कफा والصلاه والسلام على سيد الانبياء محمد المصطفى وعلى اله واصحابه وازواجه اولي الصدق والصفا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله। एक मर्तबा फिर पढ़ लीजिए अकीदा को मोहब्बत के साथ। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका वअला आलिका व असहाबिका व अज़वाजिका या हबीब अल्लाह। हजरात मोहतरम स्टेज पर सिलसिले आलिया नक्शबंदिया
मुजद्दिदिया के शेख तरीकत हजरत अशेख पीर फैजान मकबूल नक्शबंदी जेब मसनद आस्तान आलिया कौंतरेला शरीफ जेहलम तशरीफ फरमा है। मैं जब हाजिर हुआ तो मुझे मेरे प्यारे भतीजे मेरे बेटे साहबजादा फैजुल हसन फारूकी साहब ने पूछा कि अंकल आप एक जुमा तो छोड़ा है, दूसरे जुमे पर खिताब करने जाएंगे? ये खाकसार मुल्तान की दो मरकजी मसाजिद में खतीब जुमा की खिदमत अंजाम देता है। एक मुमताज़ाबाद की मरकजी मस्जिद है, कदीमी जाम मस्जिद कहलाती है, और दूसरा अहल सुन्नत का सबसे बड़ा मरकज जामिया इस्लामिया अनवार उलूम, जो मेरे पीर मुर्शिद गजालिये दौरान सैयदी अल्लामा सैयद अहमद सईद काज़मी रहमतुल्लाह अलैह का कायम करदा इदारा है। तो मैंने दोनों जगह माजरत की और अपने बेटे से कहा, बेटा मैं आज तकरीर करने नहीं आया, मैं यार को खुश करने आया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। मैंने इसलिए दोनों जगह अर्ज कर दिया कि मैं हाजिर नहीं हो सकूंगा कि आज हमारे दोस्त हमारे दस्त बाजू हमारे दस्त रास्त हम यक जान व दो कालब थे, उनकी खातिर उनका पहला ख़त्म है, मैंने यहाँ हाजिरी देना ज़रूरी समझा। मैं मुझे माइक पर नबी बुलाते तो मेरा यहाँ आना ही मेरे लिए तस्कीन खातिर और इत्मीनान कल्ब का बायस होता। उन्हें गए मुद्दत गुजरी नज़र में अब तक समाए। सुभान अल्लाह। देखें किबला हजरत साहबजादा साहब फारूकी साहब के बड़े भाई अल्लामा मुफ्ती खुर्शीद अहमद सिद्दीकी, उनके छोटे भाई जमात अहले सुन्नत जिला मुल्तान के नाज़िम आला अल्लामा कारी मुतीउर रसूल सईदी, सुभान अल्लाह, इनके एक तीसरे भाई जनाब वहीद अहमद उस्मानी और अल्लामा फारूकी साहब के साहबजादगान हमारे इंतहाई काबिल तकरीम भतीजे जनाब साहबजादा मोइनुद्दीन मक्की साहबजादा फैजुल हसन फारूकी हमारे बेटे अम्मार सईद और मोहम्मद अब्दुल्ला फारूकी, ये तो सोगवार हैं ही, मैं तो फारूकी साहब के उन दोस्तों को भी सलाम करता हूँ जो जिंदगी में भी वफा करते रहे और दुनिया से चले जाने के बाद उनकी कब्र की मिट्टी से भी वफा कर रहे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये मलिक मोहम्मद रफीक नवाज भुट्टा साहब बैठे हैं, इनके वालिद माजिद को मैंने देखा इमामुल खुतबा अल्लामा अलहाज फैज रसूल निज़ामी रहमतुल्लाह अलैह के पास आखिरी लम्हात तक इनके वालिद माजिद मौजूद रहे। सुभान अल्लाह। मोहम्मद नवाज भुट्टा अलैहि रहमतुल्लाह और उन्हीं की सुन्नत को अदा करते हुए मलिक रफीक नवाज तशरीफ फरमाए हमारे मोहतरम शेख मोहम्मद फारूक साहब। और शख्सियत पर नाम का बड़ा असर होता है। शेख मोहम्मद फारूक साहब आपके मरहूम भाई जनाब शेख मोहम्मद इलियास के साहबजादगान अजीजम शेख मोहम्मद फूल और शेख मोहम्मद अली रजा वो भी मोहब्बतें निभा रहे हैं। सुभान अल्लाह। अल फारूक फैब्रिक्स के मालिक मोहम्मद इरफान सिद्दीकी शेख मोहम्मद सईद साहब, मैं किस किस का नाम लूँ, ये तमाम लोग मोहब्बतें निभा रहे हैं। मैं कह रहा था कि स्टेज है लेकिन जीनत स्टेज नज़र नहीं आता। वाह वाह वाह। मिंबर है बज़ाहिर ज़ेब मिंबर नहीं, सामईन तो मौजूद हैं बज़ाहिर खतीब नज़र नहीं आता, मेहराब है इमाम नहीं, मगर ये शायद मेरी गलत फहमी है इसलिए कि अल्लामा फारूकी साहब रूहानी तौर पर हमारे पास मौजूद हैं। बेशक अपने बेटों की सूरत में
हमारा बेटा वो फैजुल हसन फारूकी, मैंने मुझे ये अंदाजा नहीं था कि इनको इतनी गिरफ्त है जुबान बयान पर। जब मैंने इनका बयान सुना है दो से ज़ायद मरतबा तो मेरे दिल से बेइख्तियार दुआएं निकली हैं, इसलिए कि अल वलदो सिरुन ले अभी बेटा बाप का अक्स होता है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। गुलशन को सदा शाद आबाद रहे, आमीन। मेरे बहुत से करम फहां मलिक रफीक भुट्टा साहब, हमारे अल्लामा अब्दुल वहीद रब्बानी साहब के मुखलिस साथी, रब्बानी साहब के पोते साहबजादा लबीब रब्बानी, और देखे पिंडी से तवील सफ़र करके यहाँ आए हाफिज मोहम्मद आजम साहब, ये सब मोहम्मद अजमल बाजवा और उनके छोटे भाई, ये सब लोग अपनी मोहब्बत निछावर करने आए हैं। मैंने कहा था उन्हें गए मुद्दत गुजरी, नजर में अब तक सवा रहे हैं, ये चल रहे हैं वो फिर रहे हैं, ये आ रहे हैं वो जा रहे हैं। हजरात, में बखुदा तकरीर नहीं करना चाहता, लेकिन मैं सिर्फ 11 मिनट में अपनी गुफ्तगू को समेटता हूं। देखिए, फारूकी साहब का जब खत्म चेलुम था तो इसी स्टेट मेरे भाई मोहम्मद हाशिम खान साहब, जो फारूकी साहब के इल्मी अदबी मुरब्बी भी हैं और हकीकी मामू जान भी हैं, देखें मेरी बात पे गौर करें। आस्ताने आलिया आलो महार शरीफ के सजादा नशीब हजरत साहबजादा मुर्तजा अमीन नक्शबंदी जब तशरीफ लाए खत्मे चेलुम पर और स्टेज पर कदम रखा और मैंने आगे बढ़कर उनके दस्त बोसी की, तो उन्होंने पहली बात ये की कि फारूक साहब जोड़ी टूट गई। ये बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी बात थी, का फारूक साहब जोड़ी टूट गई। और मैं समझता हूँ कि उनकी मोहब्बतें हमारे साथ हैं, उनकी रूहानियत हमारे साथ है। मेरी आपसे हाथ जोड़कर दरख्वास्त है कि आप मस्जिद में आते रहें, पहले की तरह नहीं, पहले से बढ़कर आते रहें, उनके बेटों और भाइयों को मोहब्बतें लुटाते रहें और फारूकी साहब की रूह को खुश करते रहें। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ये मेरे दर्द भरे कलिमात थे। मैं रुखे मुस्तफ़ा के बारे में दो तीन बातें अर्ज कर दूँ, तबर्रुकन व तयम्मुनन, फिर एक हजरत क़िबला की खिदमत में दरख्वास्त पेश कर रही है। देखिए रब्बे कायनात ने, मैं आपकी तवज्जो चाहूँगा, तवज्जो, रब्बे कायनात ने अपने हबीब पाक अलैहिस्सलाम को तमाम फ़ज़ाइल व कमालात का जामे बनाया। अल्लाह ने अंबियाए सादिकी अलैहिस्सलाम को जो मोजेज़ात, जो कमालात, जो तसर्रुफात, जो इख्तियारात, जो महामिद, जो महासिब, जो फजाइल, जो शमाइल, जो खसाइल, जो अजमतें, जो रिफातें, जो बरकतें अता फरमाई, वो सारी बदरजाए अतम बतरीके आसन ज़ात मुस्तफा में जमा कर। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मेरे आका का वो रुखे अनवर चेहरे ज़ेबा कि जिसको बनाने वाला देखे तो खुद कसम फरमाए, सुभान अल्लाह। मैं कसम उठाना ये अल्फाज इस्तेमाल नहीं करता, उठाना रब की जात के लिए, या वो दुरूद पढ़ता है ये भी गलत है, वो दुरूद भेजता है सरकार की जात पर। अल्लाह जिसको बनाए और देखे तो खुद कहे सुभानल्लज़ी असरा, अरे तुझे बना के, ये साहबजादा गुलाम नसीरुद्दीन नसीब गोलवी का शेर है कि तुझे बना के जो नजदीक को दूर से देखा, खुदा ने खुद को निहायत गुरूर से देखा। सुभान अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमा अहले सुन्नत, तुझे बना के जो नजदीक को दूर से देखा, खुदा ने खुद को निहायत गुरूर से देखा कि मैं खालिक के मुस्तफा हूँ। भाई
غور تو کریں اللہ محبوب کے چہرے کو دیکھے تو فرمائے ودہا تیرے رخ روشن کی قسم اور زلف سوارے فرمائے ولید اذا سجا تیری زلف عنبری کی قسم تیرے چہرے انور کی قسم آقا گفتگو فرمائے تو اللہ فرمائے وکیل ہی محبوب کی گفتار کی قسم سبحان اللہ سبحان اللہ محبوب کی رفتار کی قسم کو سنیے علامہ فاروقی کی خطابت کو سننے والوں اب وہ قبر میں ہمیں سن رہے ہیں اور دیکھ بھی رہے ہیں سنیے وہ ذات کہ جس کی رفتار معجزہ بولیے ذرا سبحان اللہ گفتار معجزہ سبحان اللہ کردار معجزہ سبحان اللہ رخسار معجزہ سبحان اللہ اطوار معجزہ سبحان اللہ صورت معجزہ سبحان اللہ سیرت معجزہ سبحان اللہ نورانیت معجزہ سبحان اللہ بشریت معجزہ سبحان اللہ رسالت معجزہ سبحان اللہ نبوت معجزہ سبحان اللہ احمدیت معجزہ سبحان اللہ احمدیت معجزہ سبحان اللہ صورت معجزہ سبحان اللہ سیرت معجزہ سبحان اللہ جس کا اسم معجزہ سبحان اللہ جس کا جسم معجزہ سبحان اللہ تو چوٹی کے بالوں سے لے کر پاؤں کے ناخن تک سراپا معجزہ سبحان اللہ اس ذات کو اللہ نے بنایا تو خود قسمیں فرمائیں سبحان اللہ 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 حضرات محترم اللہ فرمائے وکیل ہی محبوب کی گفتار کی قسم والعصر تیرے زمانے کی قسم آقا قدم اٹھائیں اللہ قسم فرمائے آپ سنیے ایمان کی بات ہے اس دور میں حضرت قبلہ پیر صاحب آپ نقشبندی سلسلے کے شیخ ہیں اور نقشبندی سلسلہ وہ ہے کہ ان کا ہاتھ خلیفہ اول بلا فصل سبحان اللہ دیکھیں مومن کے چہرے پر تبسم ہوگا سبحان اللہ اور تفضیلیوں کے چہروں پہ 12 بجے سبحان اللہ خلیفہ اول بلا فصل جانشین پیغمبر سبحان اللہ وارث محراب و منبر سبحان اللہ اصدق الصادقین سبحان اللہ سید المتقین سبحان اللہ کین گنبد خضرا سبحان اللہ سیدنا ابو بکر صدیق اکبر اس ابو بکر صدیق کے ہاتھ میں نقشبندیوں تمہارا ہاتھ جاتا ہے کہ جس کے ہاتھ میں جناب فاروق اعظم کا ہاتھ ہے سبحان اللہ غنی کا ہاتھ ہے مولا علی کا ہاتھ ہے سبحان اللہ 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 حضرات محترم جنہوں نے سرکار کا دیدار کیا آقا کی زیارت کی میں کہتا ہوں اس دور میں الہاد کے دور میں گمراہی کے دور میں بے دینی کے دور میں اگر کوئی اللہ کے ولی کی صحبت میں بیٹھے تو ایک پل بیٹھنا عارف نبی کے مطابق ہزاروں سال کی بے ریا عبادت سے بہتر ہے آج 15ویں صدی ہجری میں اگر کوئی نیک آدمی کی ولی کی صحبت میں بیٹھے تو اس کی کایا پلٹ جائے اور وہ ہستیاں جو محبوب خدا کی صحبت میں بیٹھی سبحان اللہ حق کے وہ قرآن پڑھنے والا قاری نماز پڑھنے والا نمازی حج کرنے والا حاجی جہاد کرنے والا غازی اور مسند عدل پر چمک کے بغیر فیصلے کرنے والا قاضی اور نظر ایمان سے دیدار مصطفیٰ کرنے والا صحابی سبحان اللہ بھائی آج نمازی بن سکتے ہیں توجہ حضرت قاری صاحب آج نمازی بن سکتے ہیں غازی بن سکتے ہیں قاضی بن سکتے ہیں قاری بن سکتے ہیں عالم بن سکتے ہیں ولی بن سکتے ہیں کوئی عبادت اور ریاضت کر کے غوث اور کتب بن سکتا ہے صحابی کوئی نہیں بن سکتا صحابی عبادت کے خدا سے نہیں بنتا صحبت کے مصطفیٰ سے بنتا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر یا رسول اللہ حیدری یا علی قبلہ سید احمد فاروقی زندہ قبلہ سید احمد فاروقی
जिंदाबाद। सुभान अल्लाह। लबैक लबैक या रसूल अल्लाह, लबैक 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 या रसूल अल्लाह, लबैक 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 या रसूल अल्लाह। सुभान अल्लाह। ये हजरत मोहतरम जिंदाबाद जिंदाबाद। इसलिए मेरी हजरत किबला पीर साहब आपसे दर्दमंदाना आजिज़ाना दरख्वास्त है कि ऐसे नातखानों की, ऐसे नकीबाने महफिल की हौसला शिकनी करनी चाहिए कि जो हमारे स्टेज पर गैरों की तबलीग करती है। पैसा हमारा, इज्तिमा हमारा, सामेईन हमारे, स्टेज हमारे, और तबलीग हो रही है नाफियों की। और ऐसे खतीबों पर तो बेशुमार लानत भी है। तो हमने तो उनसे बायकॉट किया हुआ है। हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती, हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। के नारे बड़े जबरदस्त है। मेरा वक्त है और मैं बात खत्म करता हूँ। किबला, ये मस्जिद वो है कि जिसके खतीब अव्वल इमामुल खुतबा अल्लामा अलहाज फैज रसूल निजामी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत सहाबा की खातिर जेल की काल कोठरी में रहना गवारा किया। सुभान अल्लाह। माफी नहीं मांगी। हमारे शेख साहिबान भुट्टा साहिबान सब जानते हैं, उन्होंने माफी नहीं मांगी और अल्लाह के फजलो करम से बाइज्जत जेल के दरवाजे तोड़कर तशरीफ लाए। और मौलाना सैयद अहमद फारूकी उन्हीं के बेटे थे और नाम पर शख्सियत का बड़ा असर होता है। बस मेरी दरख्वास्त है कि जो नात खान आपके सामने नात के दो शेर पढ़कर कहे ना, मैं मौला अली का कसीदा सुनता हूँ, कहो सैयदना अली तो है, उनके तो नालैन की धूल पे हम कुर्बान जाएं। जरा तरतीब से चल, पहले खलीफे अव्वल का कसीदा सुन। सुभान अल्लाह। हक्के फारूक आजम की शान सुना। सुभान अल्लाह। सुभान गनी का जिक्र कर। सुभान अल्लाह। मौला अली का जिक्र कर। सुभान अल्लाह। कि पता चले तू किन के डंडे पे काम कर रहा है। और खातून जन्नत सैयदा आलम फातिमतु ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा का जिक्र जरूर हो, उनकी वालिदा माजदा सैयदा खदीजा ताहिरा का भी जिक्र हो, और सिद्दीका कायनात आयशा तो सिद्दीका का भी जिक्र हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। ये पैगाम था हुजूर, मुझे मालूम है कि ये रास्ता बड़ा कठिन रास्ता है, बड़ा मुश्किल रास्ता है, मगर हम दरवेशों ने इस रास्ते को चुना है। अल्लाह हमें मसलके आला हजरत अहमद रजा खान बरेलवी पर कारबंद रखे। आफताबे सुन्नियत ताबिंदा था ताबिंदा है, सुन ले दुनिया आज भी अहमद रजा खान जिंदा। सुभान अल्लाह। हजरत अल्लामा अल हाफिज मोहम्मद फारूक खान साहब सईदी अपने ख्यालात का इजहार फरमा रहे थे। अब आखिर में पीर तरीकत रहबर शरीयत हजरत अल्लामा साहबजादा फैजान मकबूल साहब नक्शबंदी सुभान अल्लाह दामत बरकातुहुल आलिया अपने ईमान अफरोज खिताब से हम सब के कुलूब को मुनव्वर करते हैं। तो इंशाअल्लाह आपके खिताब के बाद नमाज जुमा के लिए इंशाअल्लाह हम नमाज जुमा अदा करेंगे, और नमाज जुमा के फौरन ही बाद आप तमाम हजरात को हमारी तरफ से ये दावत है अजीज़ान साहबजादा फैज़ुल हसन मक्की मुइनुद्दीन मदनी और बिरादरम अल्लामा मुफ्ती खुर्शीद अहमद सिद्दीकी साहब की तरफ से कि नमाज जुमा पढ़कर आपने जाना नहीं है, इसी तरह आपने तशरीफ रखना इंशाअल्लाह तबर्रुक का वसीअ तमाम है। आप सब हजरात लंगर तनावल फरमा के जाएंगे ताकि ये फैज़ रसूल का लंगर फारूकी की सूरत में चलता रहे, और अल्लाह ताला आपके आमद को हम सब के लिए बाय से बरकत बनाए। अगर मोहब्बतों के साथ नारे का जवाब दीजिए, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे खिलाफत हक जारिया, नारे हैदरी या अली, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद, हजूर साहबजादा फैजान मकबूल साहब अस्ताने आलिया कुंतरीला शरीफ।
آمین ابو بکر ابو بکر ابو بکر ابو بکر تمام احباب بارگاہ رسالت میں ادب سے ایک دفعہ درود و سلام کا نذرانہ پیش کریں. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره الذی معبودا مسجودا مشهودا مقصودا موجودا مطلوبا محبوبا. سبحان اللہ والصلاة والسلام على رسوله النبي القوي الجلي المكي المدني العربي المدري القريشي الهاشمي المطلبي. سبحان الله وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأولاده وأنصاره وأعوانه وأهل بيته الطيبين الطاهرين المطهرين الأكملين الأجملين. سبحان الله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وما ارسلناك الا رحمه للعالمين. صدق الله العظيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. کوئی زبان خاموش نہ رہے, اس یقین اور اس عقیدے سے پڑھ لیں ہم یہاں درود پڑھ رہے ہیں, آقا مدینے سن رہے ہیں. سبحان اللہ سبحان پڑھیے صلوات و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ, صلوات و سلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ. نبی پہ چاند ستارے درود پڑھتے ہیں, فرشتے سارے کے سارے درود پڑھتے ہیں, اور خدائے کونوں مقام بھی درود پڑھتا ہے, خدا کے سارے نظارے درود پڑھتے ہیں. سبحان اللہ حضور فرماتے ہیں ہمیں معلوم ہے سب کچھ, جہاں جہاں غلام ہمارے درود پڑھتے ہیں. سبحان اللہ اور وہیں سے ملتی ہے صائم درد و غم سے نجات, جہاں جہاں غم کے مارے درود پڑھتے ہیں. سبحان اللہ اور کیا ہو کہا کہ سکون قلب ملا لذت حیات ملی. تو جو کہ طالب ہوں ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہہ دے. سبحان اللہ سکون قلب ملا لذت حیات ملی, در حبیب ملا ساری کائنات ملی. اللہ تبارک و تعالی جل شانہ کی بارگاہ اقدس میں بے حد حمد و ثنا, حضور شفیع محشر مالک کوثر ہادی اعظم محسن کائنات فخر موجودات احمد مجتبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار رسالت میں آپ نے جس ادب اور محبت اور یقین اور لگن سے درود و سلام کا نذرانہ پیش کیا, اللہ اپنی بارگاہ ناز میں قبول فرمائے. مجھ سے زیادہ علم بھی ہے, مجھ سے زیادہ عزت بھی ہے, میں ایک در حبیب کا ادنا سا نوکر ہوں. جب قبلہ محمد فاروق خان صاحب سیدی نے صاحب نے میرا ذکر کیا تو میرے ذہن میں خیال آیا کہ ہم اس قابل تو نہیں ہیں, لیکن پھر ایک شعر ذہن میں آ گیا جو میں حضرت کے دامن میں پیش کرنا چاہتا ہوں. توجہ کا طالب ہوں آپ کے لیے میں شعر عرض کروں گا کہ دیدار کے قابل تو کہاں میری نظر ہے, یہ آپ کی عنایت ہے کہ آپ کا رخ ادھر ہے. جب بندے کی نسبت اچھوں سے ہو جاتی ہے تو اس بندے پر اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے. جناب اسٹیج کی جنت ہیں الحاج پیر طریقت رہبر شریعت مفتی خورشید احمد صدیقی صاحب اور صاحبزادگان جناب حضرت علامہ فیض الحسن مکی صاحب, آپ کے تمام برادران کا میں مشکور ہوں کہ آپ نے مجھے اس محفل پاک کے لیے حضرت کی یاد کے لیے مجھے بھی یاد رکھا. میں عرض کر رہا ہوں کہ جب بندے کی نسبت اچھوں سے ہو جائے اسے دعوت بھی اچھائی کی ملتی ہے, اور یقین جانے اس دنیا میں رہ کر انسان کو چاہیے کہ وہ ہر لمحہ کوشش کرے اس کی سنگت اچھوں سے ہو جائے. یہ
आप जरा तवज्जो कीजिएगा, एक ईंट है भट्ठे से तैयार होकर आती है और वो मस्जिद में लगती है, मस्जिद की तामीर हो जाती है, और वही ईंट उसी भट्ठे में तैयार होती है, घर में लग जाती है, गली में लग जाती है। और मोहतरम सामईन, तवज्जो की बात यह है कि जब बंदा मस्जिद में आता है तो जूते पैर उतार के आता है, जिस शख्सियत की याद में हम बैठे हैं ना, और जो जो याद आज तक करता है वो हाथ उठाकर सुभान अल्लाह कहे एक दफा, ये अंदाज था वो। और बिलखसूस मैंने तो हजरत के साथ देखा भी है, बल्कि मोहरी शरीफ में हजूर कयूम पंजम के उर्स पे मुझे सादत हासिल थी जनाब, और वहाँ तशरीफ लेकर गए अलामा सईद अहमद फारूकी साहब, तो मैं भी वहाँ हाजिर था कि हमारा मुर्शिद खाना है। और जो हजरत वो बात कर रहे थे ना कि आप आखिरी वक्त में फकीराना अंदाज अपना रहे थे, यकीन जाने वो इतने सुखन शनास थे कि आने वाले का सर से लेकर पांव तक हाल बता देते थे। तो उनकी मौजूदगी में जैसे आपने मोहब्बत का इजहार किया है, जिस जोक से आप आते रहे हैं, आज उन्हीं के साहबजादे को ही ड्यूटी दे रहे हैं। तो जब बेटा ड्यूटी देने में कसर ना छोड़े तो फिर मुरीद को भी चाहिए अपनी ड्यूटी पेश करें। मस्जिद में जूती पहन के कोई नहीं आता, सब एक मखसूस जगह वहां उतार देते हैं। बात किस्मत की है क्योंकि मेरा औलिया के साथ संगत है और मैं फकीर हूँ, दरे रसूल की ड्यूटी करनी है मैंने। बंदा जब घर जाता है तो जूती उतार के नहीं जाता, पहन के चला जाता है। ऐ मौला कमाल है, उस ईंट और इस ईंट की शान में कोई फर्क है? सुनियो अपने ईमान से सुभान अल्लाह कहिएगा। अल्लाह फरमाता है नदान उस ईंट की निस्बत तेरे घर से है, इस ईंट की निस्बत मेरे घर से है। सुनियो जिस ईंट की निस्बत अल्लाह के घर से हो जाए उसकी इतनी शान है, जिस ईंट की निस्बत अल्लाह के वलियों से हो जाए वो बता के देंगे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बात निस्बत की है साहब, बात सिर्फ निस्बत की है। अगर अच्छों से निस्बत हो जाए तो दावत भी अच्छाई की मिलती है। इमाम इब्ने हजर फरमाते हैं, आप जंगल में ना शिकार के लिए तशरीफ लेकर गए, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, दोनों हाथ उठाकर नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी लाइली, नारे तहकीक हक जारिया, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। बहुत शुक्रिया। तोजो तक तोजो का तालिम हो जनाब। आप जंगल में शिकार करने के लिए गए, आपने देखा कि हिरन बहुत तेजी से भाग रही है, उसके पीछे एक कुत्ता हमला करने के लिए भाग रहा है। ये निस्बत और संगत में बात अर्ज कर रहा हूँ आपकी हिम्मत में। आपने देखा काफी देर भागने के बाद ना हिरन जाकर एक मजार था, कब्र थी, उसके करीब जाकर बैठ गई। क्या ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, मैं समझा नहीं सका, मैं दोबारा अर्ज करता हूँ। सुभान अल्लाह, वो हिरन जाकर एक मजार था, कब्र थी, वहां जाकर बैठ गई और ऐसे अंदाज में बैठ गई कि आप उसे किसी चीज का डर ही नहीं है, आप उसे किसी चीज का डर नहीं है। क्योंकि पहले तो वो खौफ से कुत्ते से भाग रही थी, उसे जान छुड़ा रही थी। अच्छा, कमाल बात यह है, कुत्ता भी ना दूर हट के बैठ गया, दूर हट के बैठ गया, आगे जाकर हमला नहीं कर रहा। बड़ी देर वो दोनों बैठे रहे। हजरत फरमाते हैं मैंने देखा वो अपने अंदाज में एक दूसरे को इशारे कर रहे हैं, जैसे कि कुत्ता उसे इशारे कर रहा है यहां से बाहर आ, यहां से बाहर आ जा, और हिरन उसे इशारे कर रही है हिम्मत है तो आगे आ। हम भी फारूकी साहब के मजार पर बैठकर उनको बताना चाहते हैं, जो सहाबा के मुनकर हैं हिम्मत है तो अंदर आ। नहीं जी, हाथ उठाकर सुभान अल्लाह कहें जी। सुनियो, मेरे सामने इतने उलमा मौजूद हैं, यकीन करें मैं जसारत ही नहीं रखता कि मैं लफ्ज बोलूं, लेकिन मैंने भी कुछ खिदमत तो की है ना जनाब। मुझे किसी और बात पे नाज हो ना ना हो, मुझे एक बात पे जरूर नाज है, हम पक्के हुसैनी सुन्नी है और कट्टर हुसैनी सुन्नी है। और सुन्नी हजरत हुसैनी सुन्नी होता ही वो है जो हुजूर के हिसाब से भी मोहब्बत करता है, हुजूर की याद से भी मोहब्बत करता है, वरना बड़ा मुश्किल है काम। ले जी, उस हिरन ने अपने अंदाज में कहा कि हिम्मत है तो आगे आ।
शैतान को पता होता है कि जगह जाना तो कि जगह नहीं जाना, वह भी बड़ा समझदार है, वह भी बड़ा जेहन रखता है। निस्बत में बात अर्ज कर रहा हूं, तवज्जो का तालिम मोहतरम सामे, बड़ी देर इशारे करते रहे। इमाम फरमाते हैं मैंने सोचा कि ये कुत्ता आगे क्यों नहीं जा रहा, अब तो वो बैठ चुकी है, हौसला उसका पस्त हो चुका है, अब कुत्ते को चाहिए वो जाकर हमला करे। हजरत फरमाते हैं मैंने सोचा जहां वो बैठी है ये वहां कैसे जाए। कुत्ता आगे क्यों नहीं जा रहा? ओ सुनियो, मैं अपनी अपने जहन से मैंने जो जुमला सोचा था मैं आपके दामन में पेश करता हूं। ओ सुनियो, कभी पलीत भी मजारा दे नहीं गए, पलीत कभी मजार पे नहीं गए। आप सोचने की बात है हिरन तो चली जाए, और ये भी जुमला आपकी नजर कर रहा हूं, हलाली कभी मजार छोड़ कर नहीं गए। बात तो साहब निस्बत की है, अच्छी संगत हो जाए तो दावत भी अच्छा ही। बड़ी देर ये मामला चलता रहा, एक बुजुर्ग गुजरे, इमाम ने उनसे अर्ज की कि बताइए बड़ी देर से ये हिरन एक कब्र ये जो मजार है इसके करीब बैठ गई है, अब कुत्ता वहां बैठ के इशारे कर रहा है, वो इस पे हमला नहीं कर रहा, तो वजह क्या है, ये मजार कब्र किसका है, ये कब्र और मजार है किसका है? तो वो फरमाने लगे कि मैं हर रोज देखता हूँ यहाँ हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तशरीफ लाते हैं, आकर पहले फातिहा पढ़ते हैं, दुआ करते हैं। वो बुजुर्ग कहने लगे मैंने अर्ज की हुजूर बताइए आप हर रोज इस कब्र इस मजार पर आते हैं, हर हुसैनी सुन्नी हाथ उठाकर अपने ईमान और तकवे से सुभान अल्लाह बोलेगा। आप फरमाते मैंने अर्ज की हुजूर बताइए ये मजार कब्र किसका है, तो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया ये कब्र ये मजार किसी आपका नहीं मेरे मौला अली का है। मैं नक्शबंदी कटर नक्शबंदी वाला अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा लगड़ दादा 170 साल की उम्र हुई उनकी, 170 साल, आप नुशाई सिलसिले से बैठ थे, मेरे दादा हुजूर सिलसिले नक्शबंद में आ गए, मैंने मौला अली का जिक्र इसलिए किया है कि उनको पता चल जाए नक्शबंदी जब अली का जिक्र करते हैं जमाना देखता है। बात तो निस्बत की है, और जब बंदा किसी अल्लाह वाले के लड़ लग जाता है उसके करीब आ जाता है तो वो फिर इस वहम से निकल जाता है, उसे हकीकी हुजूर का दीन समझ आता है। हजरत अबू तुराब नखशबी रहमतुल्लाह ताला ने आपका एक दिन मुरीद आ गया, तो उसने आकर कहा कि हुजूर मैंने रब का 72 दफा दीदार किया है। कितनी दफा? 72 दफा दीदार किया है। हजरत कहने लगे तूने 72 दफा दीदार किया है, आज मेरे कहने पर जाकर बायजीद का चेहरा तो देखकर आओ, बायजीद का चेहरा देखकर आओ। उसने कहा हजरत मैं जो बात कर रहा हूँ आप उस तरफ तवज्जो दें कि मैंने रब का 72 दफा दीदार किया है। आपने कहा, आपने फरमाया तू तो मुरीद है ना, जो मैं कह रहा हूँ वो मान ले। पता चला रजाए मुर्शिद भी बड़ी थी, जिस इसका मुर्शिद है ना वो कायम होके खड़ा हो जाए। उलमा फरमाते हैं तस्लीम कर लिया जाए तो तहकीक नहीं करनी चाहिए, ये तस्लीम से पहले जितनी तहकीक कर सकते हैं आप करें। आज हमारा ये अंदाज है कि हमारा पीर मुसल्ले पे और दूसरा पीर हवा में हो तो हम उसके पीछे चढ़ना शुरू कर देते हैं, हालांकि यहाँ हवा और मुसल्ले का मसला नहीं है, बात हजरत मुरीद की असल अकीदत। अगर अकीदत मुर्शिद से सच्ची हो जाए तो अल्लाह उसे कभी भी दीन और निजामे मुस्तफा से बटने की तौफीक नहीं देता। उसने अर्ज की हुजूर मैंने रब का 72 दफा दीदार किया है,
तो हजरत अबू तुराब नखशबी ने फरमाया तुम जाकर बायजीद का चेहरा देख कर आओ। उसने कहा हुजूर उसमें कुछ ज्यादा कमाल वाली बात है। आज फरमाया देख कर आना फिर मुझे बताना क्या कमाल है। वो मुरीद गया, उसने जब हजरत बायजीद का चेहरा देखा तो बेहोश होकर नीचे गिर गया। आंख खुली उठा देखा कि अजीब मंजर देखा है। हजरत अबू तुराब नखशबी की बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज किया हुजूर मैं तो एक झलक भी बर्दाश्त नहीं कर सका। आपने फरमाया नादान तू तो कह रहा था मैंने रब का 72 दफा दीदार किया, आज एक झलक बर्दाश्त नहीं हुई। अर्ज करता है हुजूर मुरीद हूं तो पीर का तो काम है, रहनुमा है आप, राहबर है, मेरी रहनुमाई कीजिए कि मुझसे मुझे क्या हुआ है कि मैंने रब का 72 दफा दीदार किया, आज बायजीद का चेहरा देखा है तो बर्दाश्त ही नहीं हुआ। मैं मिसाल अर्ज करता हूं बंदा शिकार के लिए जंगल में जाए या बंदे की नजर कमजोर हो तो वो दूर की चीज को देखने के लिए शीशे का इस्तेमाल करता है, ऐनक हो दूरबीन हो, जब वो उसको आंख के दरमियान रखता है ना तो वो दूर की चीज करीब नजर आ रही होती है। हजरत अबू तुराब नखशबी ने फरमाया नादान पहले रब का तो दीदार दूर से करता रहा है, आज बायजीद का चेहरा देखा रब करीब नजर आना शुरू हो गया, आज तूने करीब से दीदार किया है इस वजह से तुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। तो हम भी इमला मुफ्ती साहब की याद में इकट्ठे हैं और हमारी बड़ी खुशबख्ती और खुशकिस्मती है कि उनके जिक्र के लिए उन्होंने सारी जिंदगी अल्लाह और उसके रसूल के जिक्र को बुलंद कर दिया है। आज मेरा रब भी हर बंदे की जुबान पे उनका जिक्र करवा रहा है। फज़करूनी अज़कुरुकुम वश्कुरूनी वला तकफुरून। मेरे मोहतरम सामईन आप अच्छी संगत अपनाएं, अल्लाह वालों की संगत अपनाएं ताकि जब इंसान दुनिया से जाए तो उसके जनाजे में 40 मोमिन आ जाए, अल्लाह उनकी वजह से हमारे भी बख्शिश फरमा दे। हर बंदा ये कोशिश करे और ऐसे खजाने आपके इलाके में, वैसे भी मदीनतुल औलिया ये मुल्तान का शहर ही कहलाता है, जहाँ इतने वली हों मुझे यकीन है कि क़यामत के दिन जब हम हुज़ूर के साया में होंगे तो इन वलियों की सोहबत में होंगे। अल्लाह मेरी और आपकी हाजिरी को कबूल फरमाए। व मा अलैना इल्ला बला। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا الحمد لله الذي وهب
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم إن رحمة الله إن رحمة الله قريب من المحسنين دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله الله اكبر الله اكبر ولله الحمد وبيت بلا سهلتا في سردار مكتوب سرسل القول بعد الخصوصي يا الله امين صاحب خصوصی اور ہمارے ہاتھ اٹھائیے
آمین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین مولا کریم ہم نے 40 قرآن پاک احسان ثواب دیگر کلی کلام طیبہ صحیح انداز صحیح طریقے سے کی اس کا احسان ثواب ذکر و اذکار کا ثواب نعت خوانی کا ثواب خطابات میں ان کا ہے جو بھی صحیح جملے ادا کیے ان کا احسان ثواب تیری بارگاہ اقدس میں پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا کریم 40 قرآن پاک احسان ثواب دیگر جتنے کلمہ پاک پڑھی اس کا احسان ثواب حضور رحمت عالم جان عالم احمد مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے دربار رسالت میں ہدیۃً تحفۃً تبرکاً عقباً عاجزاً پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما آپ کے طفیل جمیع الانبیاء شہداء صالحین نقشبندیہ سہروردیہ چشتیہ قادریہ اویسیہ مشاہیہ جتنے بھی بزرگان دین پردہ فرما چکے ہیں سب کی ارواح کو پیش کرتے ہیں مولا قبول فرما اے مولا کریم محسوس بالحصول جتنے کلام طیبہ 40 قرآن پاک کا احسان ثواب میرے محترم امام الخطباء حضرت علامہ فیض رسول نظامی صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا کریم 40 قرآن پاک کا احسان ثواب ادیگر جتنی کلام طیبہ پڑھی گئی اس کا احسان ثواب فی اللہ تکلف ترقی کے اہتمام کا احسان ثواب امام الخطباء سفیر عشق رسول جناب حضرت علامہ سعید احمد فاروقی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ آپ کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا کریم تمام کلام پاک احسان ثواب حاضرین جملہ اہل علاقہ جتنی عزت و اقربا اس دنیا سے چلے گئے ہیں سب کے ارواح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما مولا کریم جو دوست نیک ارادے لے کر اس محفل پاک میں موجود ہیں سب کا آنا جانا اٹھنا بیٹھنا ذکر و اذکار کرنا اپنی بارگاہ الہی میں قبول فرما مولا کریم جو دوست بیمار ہیں شفا والی زندگی عطا فرما جو دوست پریشان حال ہیں مولا کریم پریشانی کو دور فرما جو بے نماز ہیں پابند نماز بنا بے ذکر ہیں ذکر کی توفیق عطا فرما مولا کریم تیری بارگاہ میں نبی پاک کا وسیلہ لے کر حاضر ہوئے ہیں آج اس مجلس میں جتنے بھی علماء کرام مشائخ اعظم جو بھی ہر بندہ اس محفل میں حاضر ہے سب پر اپنا فضل و کرم فرما بالخصوص جناب علامہ سعید احمد فاروقی صاحب کے تمام صاحبزادگان ان کے علم و عمل میں برکتیں عطا فرما اور بالخصوص الحاج پیر طریقت راہ میرے شریعت موتی خورشید احمد صدیقی صاحب کو صحت والی زندگی عطا فرما ان کا سایہ دیر قائم و دائم فرما بالخصوص جناب حضرت علامہ محمد فاروق خان صاحب سعیدی آپ نے جس پیار محبت اور ذوق سے یہاں پر نظر عنایت فرمائی مولا کی ان کے بھی علم و عمل میں برکتیں عطا فرما آپ کی عمر درازی عطا فرما مولا کریم تیری بارگاہ میں دعا مانگتے ہیں مریض گناہ ہے شفا مانگتے ہیں نہیں مانگتے ہم اگر یہ سوچتے ہیں دامِ مقبول کی عمر میں عمل میں صحت میں وہی برکت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آپ کو حضور خالے خادگان قیوم کلزم کا خیر جاری بنا کے وہ وہی ہمت کی قوت ایمانی عطا فرمائے اللہ تعالیٰ آستانہ عالیہ کنڈریڈا شریف آستانہ عالیہ سعیدیہ قاسمیہ آستانہ عالیہ آل مآب شریف تمام اور سب کی چھوڑ کرنا بلالی اکبر سے آپ کو چھوڑ کرنا بلالی ہم سب خدا کران دوسری اپنی بادشاہی عطا کرنا بلالی جتنے میری خواتین میری بہنیں حاضر ہیں ان کو بھی صحت عطا کرنا ان کی دلی دعائیں قبول کرنا الہی ان دوستوں نے محبت کے ساتھ اظہار کیا محبت کے ساتھ دل طلاق اور صبر کر کے جی بنائے ہمارے پیارے دور جناب حسن خان صاحب اور جمیل لیا کے طلباء کرام آئے جتنا حضرات ہے سب کی چور بننا آمین وحفظ امری اللہ رسول اللہ کی بات رحمت اللہ رحمت اللہ